हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे कि जो छोटे बच्चे होते हैं यानी कि उनका जो फर्स्ट ईयर होता है उसमें जो उनको चेस्ट कंजेशन और कफ कोल्ड इन सब की प्रॉब्लम होती है उसके लिए हम क्या कर सकते हैं और क्या रीजंस है जिनकी वजह से वो सब होता है। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब बटन प्रेस करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन हिट करें फॉर ऑल द रेगुलर अपडेट्स। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट हम जानते हैं कि वो क्या रीजंस हैं जिनकी वजह से छोटे बेबीज को कोल्ड, कंजेशन, चेस्ट कंजेशन और कफ की प्रॉब्लम होती है। तो अब ये छोटे बच्चों को तो बाहर तो हम ज़्यादा लेकर जाते नहीं हैं कि हम कहें कि इनको पोल्यूशन की वजह से या वायरसेस की वजह से प्रॉब्लम हो गई। तो बहुत ही छोटे छोटे रीजंस हैं जो कई बार हमसे नेग्लेक्ट हो जाते हैं। तो फर्स्ट रीजन उसमें से वो है ब्रेस्ट फीड। सो ब्रेस्ट फीड में क्या होता है कि कई बार हम नोटिस नहीं करते कि बेबी के माउथ से फीड करते हुए मिल्क थोड़ा स्पिल हो रहा होता है। तो जब वो ब्रेस्ट मिल्क स्पिल हो रहा है तो वो ग्रेजुअली क्या करेगा, यहाँ से जाते हुए आपके क्लोथ्स पे जाएगा और क्लोथ्स वेट हो जाएंगे। तो जो वेट क्लोथ्स होंगे वैसे चेस्ट को टच करके रहेंगे, आपका ध्यान जाएगा नहीं, उस वजह से बच्चे को ठंड चढ़ती रहेगी। तो उसको आपको अवॉइड कैसे करना है? तो फ्रेंड्स, आप इस टाइप की कोई बिब यूज कर सकते हैं जिसका यहाँ से जो पोर्शन हो वाटर प्रूफ हो। तो इससे क्या होगा, यहाँ पे अगर फीड लगता भी है तो बच्चे के चेस्ट तक नहीं जाएगा। सो इससे आपका कोल्ड एंड कंजेशन अवॉइड हो सकता है छोटे बच्चों का, नंबर 1। देन ब्रेस्ट फीड से सेकेंड चीज क्या होती है कि आपकी पोजीशन करेक्ट नहीं होती। अगर बेबी बहुत ही ज्यादा नीचे है, लाइक आपने नीचे इन अ वे कि थोड़ा सा उसको अपवर्ड मोशन हमें रखना चाहिए, नेक के नीचे थोड़ा सपोर्ट देना चाहिए बेबी को। अगर उसका हेड थोड़ा सा ऐसे है, सेम लेवल ऐसे बिल्कुल ही हॉरिजॉन्टल है, तो उससे क्या होता है कि बेबी नीचे मिल्क जो होता है वो गल्प डाउन नहीं कर पाता है। उस वजह से जो मिल्क होता है उसकी वजह से उसको कंजेशन बिल्डअप हो जाता है नोज में। ये हमें पीडिया ने बोला स्पेसिफिकली कि अपनी पोजीशन जो होती है ब्रेस्ट फीड की वो करेक्ट रखिए, उसकी वजह से भी छोटे बच्चों को चेस्ट कंजेशन हो जाता है। और इसकी इन डिटेल मैं आपको फर्दर वीडियो में बताऊंगी जो ब्रेस्ट फीड के रिगार्डिंग रहेगी। बट एक प्रॉपर पोजीशन होना ब्रेस्ट फीड के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से आप लॉन्ग टर्म अच्छी ब्रेस्ट फीडिंग कर पाएंगे। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है टेम्परेचर चेंज, जो कि बच्चों को सबसे ज्यादा इफेक्ट करता है। इन केस ऑफ विंटर्स, आप अंदर हीटर में बैठे हैं और एकदम से आप बेबी को बाहर लेकर जा रहे हैं। बाहर आप किसी भी रीजन से जा सकते हैं, लाइक बच्चों के अगर डॉक्टर विजिट्स हैं, वैक्सीनेशन हैं, तो आप एकदम से बाहर निकल रहे हैं, उस वजह से भी बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है, कोल्ड होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तो इसके लिए आप क्या कीजिए, पहले तो जब भी आपको बाहर जाना है तो आप अपने रूम के हीटर को बंद कर दीजिए एटलीस्ट 10 मिनट्स प्रायर टू लिविंग द रूम, सो दैट थोड़ा सा आपके रूम का भी टेम्परेचर नॉर्मलाइज हो जाए, एकदम से एब्रप्ट चेंज ना लगे बेबी की बॉडी को। एंड सेकेंडली, बेबी की बॉडी को प्रॉपरली रैप करके जाइए एज पर द वेदर। एंड विंटर्स में मैंने आपको बता ही दिया। अगर समर्स हैं तो सिमिलर थिंग, लाइक आपके रूम में एसी है और आपको एकदम से गर्मी में बाहर जाना है तो आपको एसी को 10 मिनट्स पहले बंद करना है, सो दैट बच्चे की जो बॉडी का टेम्परेचर है वो थोड़ा नॉर्मलाइज हो जाए। नेक्स्ट चीज़ें जो है वो स्पेसिफिक टू विंटर सीजन है, लाइक कोई भी आपकी बेबी के पास आ रहा है, बेबी के साथ खेल रहा है, तो इंश्योर कीजिए कि उनके जो हैंड्स हैं वो वार्म हों। जैसे कोई मसाज के लिए आपने किसी को रखा है या घर पे भी कोई आके बेबी को टच कर रहा है, तो जहाँ पे भी टचिंग आ जाता है वहाँ पे आपको इंश्योर करना है कि हैंड्स थोड़े वार्म हो। चाहे कोई रिलेटिव मिलने आ रहा है तो इंश्योर करो कि उनके हैंड्स भी वार्म हो और सैनिटाइज कीजिए प्रॉपर, तो आपको ये इश्यूज थोड़े कम फेस करने पड़ेंगे। नेक्स्ट जो आ जाता है बहुत ही कॉमन है, सबको पता होता है, लाइक वेट डायपर्स एंड नैपीज। तो ये तो आपको सबको पता ही है कि अगर डायपर गीला हो या उसमें बच्चे ने पॉटी करी हुई है और आपने नोटिस नहीं करा तो वो गीला लग रहा है बेबी को कहीं से भी अगर कुछ भी गीला टच करेगा फॉर लॉन्ग टाइम तो बच्चे को प्रॉब्लम होगी ही होगी कोल्ड एंड कंजेशन की। इसी तरीके से जब विंटर्स में जब भी मदर को हेड वॉश करना होता है तो हम लोग इंश्योर करते हैं कि हमारे हेयर जो है वो फटाफट से ड्राई आउट हो जाए, इसलिए हम ड्राई कर लेते हैं उनको विद द हेल्प ऑफ ड्रायर। तो हम क्यों इंश्योर करते हैं? ताकि जो मिल्क है वो जो ठंडा हो चुका है वो बेबी को कफ ना करे। तो सिमिलर इज द केस विद द सप्लीमेंट्स। हम मिल्क का तो ध्यान रखते हैं क्योंकि सब लोग हमें बड़े बुजुर्ग कह देते हैं कि गीले बालों में फीड नहीं कराना, चाय पी लो नहा कर आए हो तो तब बेबी को फीड कराना, लेकिन ये ध्यान नहीं रखते कि अल्टीमेटली क्या है, कुछ भी ठंडा उसके गले से जा रहा है। जो हम मिल्क का इतना ध्यान रखते हैं तो हम सप्लीमेंट्स का क्यों नहीं ध्यान रखते कि हम अगर उसे विटामिन D3 दे रहे हैं, विटामिन D3 आपको पता है सब बच्चों को देनी होती है इनिशियली, तो अगर हम वो उसको ठंडा दे रहे हैं तो वो भी तो इशू क्रिएट कर रहा है। तो आपको क्या करना है, विटामिन D3 की जो बॉटल है उसको थोड़ा सा गर्म पानी में कुछ मिनट्स के लिए रख लीजिए, 2-3 मिनट्स के लिए, थोड़ी सी वो वार्म हो जाएगी, एटलीस्ट नॉर्मल हो जाएगी, कोल्ड नहीं रहेगा वो, उसको आप बेबी को दीजिए
उसके बाद आप एक्सपीरियंस करेंगे कि उसकी कफिंग जो है वो ग्रेजुअली ठीक हो रही है। कफिंग कई बार इस वजह से होती है कि आप कुछ भी ठंडा दे रहे हैं उसको, लाइक जो भी सप्लीमेंट्स हैं या आपका जो मिल्क है वो अगर ठंडा जा रहा है, उस वजह से बेबी को कफिंग हो जाती है। नेक्स्ट चीज़ जो आपको इंश्योर करनी है वो है, अगर आप बेबी को आपने बात दिया है तो उसके जो क्लोथ्स हैं वो वार्म हो, कोई भी ठंडी चीज़ उसकी बॉडी को ना टच हो। तो आप उसके जो सारे टाल हैं, क्लोथ्स हैं, वो हल्के से वार्म कर लो। अपने हीटर पे भी वार्म कर सकते हो आप, या फिर आयरन भी कर सकते हो, लाइट आयरन कर सकते हो। तो उस वजह से भी आपके जो हैं वो क्लोथ्स वार्म हो जाएंगे और बेबी को एब्रप्ट टेम्परेचर चेंज नहीं फील होगा। सो फ्रेंड्स, अब बारी आ जाती है हमारी होम रेमेडी की, जो कि मैं आपको बेबी बादिंग वीडियो में भी दिखा चुकी हूँ कि हम लोग बेबी को जायफल या नटमेग का एक पेस्ट देते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं, पिंच ऑफ दैट हमें देना होता है, जो कि बच्चे की बॉडी को अंदर से वार्म रखता है। और बहुत सारे अदर बेनिफिट्स भी हैं जायफल देने के। तो चलिए मैं आपको फटाफट से दिखा देती हूँ कि कैसे आपको थोड़ा सा पेस्ट प्रिपेयर करना है। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक क्लीन मार्बल का पीस ले लिया है और मैंने अपने नटमेग को भी क्लीन कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो ये पीस मैंने बिल्कुल क्लीन कर लिया है वॉश करके, और ये मैंने अपने फीड की कुछ ड्रॉप्स डाली हैं। तो अब क्या करेंगे, आप इसको इस पे इस तरीके से रब करेंगे। अब देखेंगे, ये देखिए ये लाइट ब्राउन से ऐसे प्रिपेयर हो जाएगा। तो आपको इसको क्या करना है, एक स्पून पे ले लेना है। देखिए ये रेडी हो गया है। अब हम इसको एक स्पून में ले लेंगे। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने ये सारा स्पून में कलेक्ट कर लिया है। अब हम इसको बेबी को दे देंगे। सो फ्रेंड्स, इस पूरे प्रोसेस में आपको इंश्योर करना है कि आपके हैंड्स क्लीन हैं, वो मार्बल का पीस बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, और जो जायफल यानी कि जो नटमेग है उसका जो पीस है वो भी एकदम क्लीन होना चाहिए। तब आप उसको रब करेंगे, और स्पून को भी इंश्योर कीजिए बिल्कुल क्लीन हो, क्योंकि सारी चीज़ों का क्लीन होना बहुत इंपॉर्टेंट है बेबी को पहले देने से पहले। उसके बाद यूज़ के बाद आप नटमेग को फिर से वॉश करके रख सकते हैं, और दोबारा से इसको आप डेली बेसिस पे थोड़ा थोड़ा यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारे थे बेसिक रीजंस जिनकी वजह से बच्चों को कोल्ड, कफ, कंजेशन होता है, एंड उसकी रेमेडी। तो हम लेटर ऑन डिस्कस करेंगे कि बड़े बच्चों में क्या रीजंस रहते हैं। जो ये था हमारा 0 to 1 ईयर, लाइक हमारा जो इनिशियल 12 मंथ्स होते हैं बेबी के, उसमें बेसिकली यही रीजंस रहते हैं कि बच्चे जनरली अंदर ही रहते हैं। तो उनके रीजंस ये होते हैं, और उसकी जो होम रेमेडी है वो भी मैंने आपके साथ शेयर कर दी। कोशिश कीजिए आप कोई और मेडिसिन, एलोपैथिक मेडिसिन वगैरह के चक्कर में ना पड़ें। सिंपल आप डेली बेसिस पे अगर उसको जायफल या नटमेग देंगे तो, और इन सब चीज़ों को भी अवॉइड करेंगे जो मैंने शेयर करे रीजंस, तो आई थिंक प्रॉब्लम इतनी नहीं रहेगी। बट स्टिल अगर प्रॉब्लम होती है तो आपको पैनिक होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। एज पर WHO, बेबीज़ को जो उनका इनिशियल 1 ईयर होता है उसमें 8 to 10 टाइम्स ऑन एन एवरेज कोल्ड, कंजेशन, कफ की प्रॉब्लम हो ही जाती है, एंड देयर इज नथिंग टू वरी अबाउट। ये इनकी इम्यूनिटी, जो बच्चों की इम्यूनिटी है, इसके लिए ही हो रहा होता है। तो टेक इट इन अ पॉजिटिव वे एंड डोंट बी पैनिक, और छोटी छोटी चीज़ें करते रहिए। बी पेशेंट, बी काम। सिचुएशंस जो आएंगी, फेजेस जो आएंगे, उनको डील कीजिए, एंड ग्रेजुअली यू विल सी अ हैप्पी बेबी। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए, और आपके कोई भी क्वेश्चंस हो तो आप प्लीज़ मेरे को कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा। एंड इफ़ इन केस आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप वो भी कर लीजिए, और हमारी छोटी सी यूट्यूब फैमिली का एक हिस्सा बन जाइए। बाय।